ऑलराइट गाइस, वेलकम टू व्लॉग 9 एंड आज हम पहुंच गए हैं बेसरंट पिकनिक स्पॉट पर। तो चलो अब चलते हैं इसके अंदर। और एंट्री होते ही क्या नज़ारा है भाई साहब, कैसा लग रहा है व्यू फटाफट से कमेंट कर दो अभी के अभी। एंड यहाँ पर ये सब कुछ एक्टिविटीज़ भी हो रही थी, लेकिन भाई साहब जो व्यू है यहाँ का ये तो ख़तरनाक ही है। ये ट्रैक करना तो पूरा वसूल हो गया यहाँ कर। बस फिर हमने इधर बैठकर अपना जो है व्यूज़ का आनंद लिया, थोड़ी बहुत रील्स वील्स बनाई और फिर निकल गए यहाँ से अपना फुल एंजॉय करके। और अब मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट व्लॉग में कल शाम ठीक 6 बजे। तो टाटा बाय बाय एंड लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना अगर अभी तक ना करा हो तो। बाय बाय।